ओके, एम आई ऑडिबल टू ऑल? हेलो, एम आई ऑडिबल टू ऑल? ओके, सो लेट्स स्टार्ट विथ अवर टूडेज टॉपिक, गोम्स के एल एम. Very easy to understand because it is the basic model of GOMS. So we all know about the details about human capabilities to understand the systems, okay, and to act with them using their human mechanical parts, okay, body parts. So compared with the deep cognitive understanding required to describe problem solving activities using the human motor system, and it is well understood. Okay, so KLM keystroke level model, in full form keystroke level model, okay, earlier basic model, okay, it uses this understanding, human motor system understanding, as a basis for detailed prediction about user performance, how user interact with system, how user interact with the object, okay, how human think or give the response according to the system, okay, or also with the hardware as well as with software, okay. So it makes a model to give the performance about user, okay. So it is aimed at unit tasks with its interactions, okay, and the executions of simple command sequences. Already we are using keyboards, mouse, and other interactive devices, touch screen, okay. So it will gives as a unit task, okay. So the execution of simple command sequences typically taking no more than 20 seconds. There is a limitations regarding the responses, okay. And examples of this would be using a search and replace feature, okay, changing the font of a word. So these are the examples where KLM can be used, and it does not extend the complex actions such as producing a diagram, okay. So nowadays we are not using mouse to draw something, but we are using some software. And in earlier systems, they are using mouse to draw something or draw a diagram using mouse. Okay, so we nowadays it is not using not used in KLM model. So today we will discuss this GOMS KLM. Okay, and understand it. Then I will first briefly will give details about KLM. Okay, then we will go to the NPTEL slide, okay, and tomorrow we will study about more about KLM, how to develop KLM model with using example, and then I will show an online tool where you can make your own model using KLM, and then you can see the performance of that KLM model. Okay, so next slide. So there is an assumption that assumption is that there the more complex task would be split into subtasks. Okay, as per the GOMS, we know the GOMS. There are four. You can say tool or you can say parameters for GOMS. Before the user attempts to map them into physical actions. So again, I will repeat these four options. So you can see here GOMS, okay, there are four elements: goals, operators, methods, and selections. So these four elements are applied into KLM, okay, but in different way. So the task is split into two phases. First, acquisition of the task, when the user builds a mental representation of the task, okay. So just like I am always going back where Google Meet, you can say link is available on browser. So I think that
everyone is connected, or I am connected, okay, so there is no disturbance, so I will check. So it is makes my a model in my mind that I am going to check that link, okay. For that I am using my mouse. So just like that we have this first phase, acquisition of the task, when the user builds a mental representation of the task, okay. It first make a representation in user in his mind, his or her mind, okay. Then second phase is execution of the task using the system facility. So it is related with system, okay, interactions, okay, to execute some tasks using system. So there are two phases: first execution acquisitions of the task, okay, using mental model, and then execution of that task using system facility. Facility can be a mouse, keyboard, touch screen, or a handle, okay, or game gaming pads, okay, simple, or sensors. These are the system facilities. So KLM only gives prediction for the later stage of activities, and during the acquisition phase the user will have decided how to accomplish the task using the primitives of the system, okay. If user interact with first time with the system, then it reacts or its performance will, his performance will be low, because he tried to understand that system, okay, he tried to understand the system tools, okay, but after some you can say practices on that system, he will be very good on that system, okay. And during the execution phase there is no high level mental activity during, because just we are clicking some you can say keys on keyboards, okay, or by moving the mouse or pressing the left and right button of mouse. So during execution there is no high level mental model, because we already make a model in our mind during execution acquisition phase, okay, sorry, acquisition phase. So the user is effectively expert, okay. KLM is related to the Gonz model and can be thought of as a very low level Gonz model, basic model, okay, very low level Gonz model, where the method is given already. Now the model decomposes the execution phase into again five different physical motor operators, and there is another a mental operator for you can say representation of mental model, okay, and a system response operator while when the system responses according to the human activity, okay, or interaction with system. So there are five different physical motor operators. First is K for key stroking, actually striking keys including shifts and other modifier keys, okay. So earlier there are limited keys, so these given here like shifts and other modifier keys. So there are those systems are different, okay, those systems was different at that time. So now we have a smart systems, okay, you can you are using smart mobiles, smart computers you can say, and smart devices, smart home appliances. So there are lots of changes during current time, okay, and earlier systems are very easy to handle. So first keystroking for K, okay, then B, pressing a mouse button, okay, pressing a mouse button for B, okay, B is pressing mouse button, already you know about this. Then P for pointing using mouse, okay, using touchpad, using touch screen, P for pointing, moving the mouse at a target, H for homing, homing means switching the hand between mouse and keyboard, okay, you have a human has a hand and human have to change the position of hand according to requirement to touch to get the mouse and to press the key on keyboard, okay, so it will be represented as H. Then D, drawing lines using the mouse, okay, D for drawing, and it is nowadays it is not used in KLM, okay, because earlier it is used, but nowadays it is not used. Then M,
M for mentally preparing for a physical action. So it will provide some mental model like representation in mind. Okay. Then R is system response, which may be ignored if the user does not have to wait for it, as in copy typing. Okay. So nowadays R also is not used, because nowadays smart systems gives response fast. Okay. User does not have to wait for the response. Okay. In microseconds it will respond. So nowadays we R and D are not used. Okay. And we will see in some examples also. So next is the an example related to the movement of example related to move the move hand for mouse and keyboard, and then try to delete something. So there are some steps. So first you can see here, move hand to mouse. Okay, so we give H for mouse. Because hand movement, so already we know that H for switching hand between mouse and keyboard. Okay, then position mouse after bad character. Okay, where we want to delete that character or delete the word, so we will point that area. Okay, so position mouse after bad character, PB. So again we will see P here is pointing, moving the mouse at a target, and B for pressing a mouse button to select that position. Okay, then third is return to keyboard. Okay, when we already have pointed that position using mouse, then we have to go to keyboard to press the delete button. Okay, so return to keyboard means your hand is moving. So H keyboard, then delete character using keyboard. So there is MK for delete. So human have some model. Okay, here M for mental preparing for physical action. Okay, and then we are using some keystroke for K. Okay, for delete that character or word. Then type correction to correct. Then again after deleting we have to correct that. So type correction using K. Keystroke character, okay, typing some characters using that keyboard. And then sixth is reposition insertion point. Okay, reposition insertion point where hand using mouse, and then M for mental model, P for position, and B for B for mouse button, okay, pressing mouse button. Okay, already here some gives the actions. Okay, like mouse. Okay, then left. So where you find that left or right, it is used related to mouse only. Okay, because mouse have some buttons. So earlier there are only one button in mouse. So here is only given left only. Okay, but nowadays we have left and right both buttons. Okay. And here some operators have description added to them already, you can see here. Okay, so like mouse and which key was hit, which key is R hit. Okay, so next KLM GOMS, how to model using KLM and how to get the performance using some calculations. So here is the model predicts the total time taken during the execution phase. Okay, the model predicts the total time taken during the execution phase by adding the component times for each of the above activities. Okay, already we know the above activities, like here to delete a character and then correct it. So for example, if the time taken for one keystroke is TK, then the total time during keystroke is 2TK. TK means here total keystroke is equal to 2TK, small t for time, showing time. So T is for in seconds, mostly you can say less than 20 seconds. Okay, less than, not more than 20 seconds, less than. So there is 2TK. Then similar calculation for the rest of the operators gives a total time of T for execution. So T for execution, time for execution is equal to TK plus TB plus TP plus TH plus TD
plus TM and then TR. So nowadays there is no need of D and R, so it here the value is 0. Okay, you can see here 0 for D and R, time for total time for D and total time for R. So we have 2TK plus 2TB plus TP plus 3TH and plus 2TM. It gives our total calculation, total time for the you can say execution time about the action, okay, using KLM model. And the system responses time was response, okay, here already system response time was 0 because it is very low time, you can say microseconds, and so there is no need of response time. Then user had to wait for the system, then the appropriate time would be added, okay. And in many typing tasks, like the user can type ahead anyway, and thus there is no need to add response time, okay. So there is no model mental model representation, so it user can go to further next action, okay. And then where needed, the response time can be measured by observing the system. Whenever the response time is needed, so we can observe that, and then we can add here instead of 0, okay. So it is the simple calculation for KLM. Now here is another example, time for various operator in the keystroke level model. So already the earlier scientists like Card, Moran and Newell have given some details about these operators, okay, earlier systems related operators, okay. Now the time is very small, okay, nowadays. So we will see in our example. Then you can see here K for press key, okay, B for mouse button press, P for point with mouse, H for home and to and from keyboard, D for drawing domain dependent, okay. So nowadays it is not used, okay. Then M for mentally prepared, okay, mental model preparation in your mind. Then R is for response from system measure, okay. And here WPM is equal to words per minute. So you can get this detail from our book, okay. There is a book related to our reference book here. All this detail will be from this book, okay. So you can see this book for more detail. Human Computer Interaction, third edition or latest edition. So clear है सबको अभी, फिर मैं next में जाऊंगा और ज्यादा मैं उसमें नहीं जाऊंगा deep में आज, ठीक है. हम सिर्फ पर ऊपर कुछ examples देख लेंगे और जो another जो है जैसे IIT के जो professor जो उन्होंने explain किया है उसको हम देख लेंगे, ठीक है. तो any issue, अगर कुछ issue हो तो यहाँ पे आप type कर सकते हो, yes या no करके. सबको क्लियर है अभी? सिंपल है KLM, देर इज नो मतलब हार्ड नहीं है, कॉम्प्लेक्स भी नहीं है. सिंपल आपका कीस्ट्रोक के ऑपरेटर्स हैं, ओके. देन यू हैव टू मेक योर मॉडल अकॉर्डिंग टू यू कैन से प्रेसिंग सम कीज और डिलीटिंग सम कैरेक्टर्स और परफॉर्मिंग सम टास्क और ड्राइंग. एम आई ऑडिबल? सबको क्लियर है भाई? बताओ यस नो, यहाँ पे चैट बॉक्स में मैसेज कर दो एक बार, फिर मैं यहाँ पे अटेंडेंस का फॉर्म दूंगा. यस नो कर दें एक बार. आई विल प्रोवाइड, ओके ओके ओके, ठीक है. तो मैं यहाँ पे दे रहा हूँ आपको, ओके मेरे पास होगा या तो मैं पेस्ट करता हूँ, ठीक है. फॉर अटेंडेंस और मैं इसको अभी एक्टिवेट कर देता हूँ. तो आप अटेंडेंस कर सकते हो यहाँ पे. क्लियर है? ठीक है, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो बता देना भाई यहाँ पे. अभी ये मैं क्लोज कर रहा हूँ अभी, इसमें 17 स्लाइड में तो कुछ नहीं है, ठीक है. ओके, अब हम चलते हैं हमारे जो स्लाइड्स हैं आईआईटी वाली. तो दो, देर आर टू स्लाइड्स रिलेटेड टू दिस केएलएम, ओके. तो टुडे आई विल डिस्कस ओनली वन स्लाइड. और टुमारो आई विल शो यू द ऑनलाइन टूल फॉर KLM मॉडल.
ओके तो ऑलरेडी वी नो अबाउट द टाइप्स ऑफ मॉडल यूज इन एससीआई. ओके देयर आर प्रिस्क्रिप्टिव और प्रिडिक्टिव मॉडल्स कंसेप्ट. ओके डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रिडिक्टिव इंजीनियरिंग मॉडल्स. देन वी हैव गोम्स इन केस ऑफ प्रिडिक्टिव इंजीनियरिंग मॉडल. ओके गोम्स एंड देन more about KLM. okay, so there are different models. So family consists of four models of GOMS. First keystroke level model or KLM. so we in our syllabus there is only KLM related and ek aur hai another one. okay, so wo bhi hum dekhenge next week mein. okay, so next is original GOMS proposed by Cardmore and Novell, properly known as CMN GOMS. okay, then natural GOMS language as NGO MSL, and next one is cognitive perceptual motor or CPM GOMS, and also known as critical path method GOMS. so we will not study these three models, last three models. okay, so our main objective is to get the detail about KLM, and here is some short intro about CMN GOMS also. so here idea of the models given, application of the model in interface design. okay, so start with keystroke level model KLM. so already we know that it is developed by Cardmore and Novell in 1980, and sir ha bolo kuch hai kya? so voice is not clear sir. voice clear nahi aa rahi? yes sir. ये परमिशन रिक्वेस्ट फॉर अस क्या है? परमिशन तो दे रखी है ना? परमिशन तो मैंने दे रखी है भाई. अच्छा यहाँ पे फिर से हो गया क्या चेंज? चलो कर देता हूँ. चेंज हो जाता है कभी कभी. मैंने कर तो रखा था इसको. ओके फिर कुछ हो गया होगा तो अब हो जाएगा आपका. और वॉइस में चलो मैं इसको पकड़ लेता हूँ हाथ में ही. अब आ रहा है, क्लियर है? हेलो ठीक है. कुछ बच्चे बोल रहे नेटवर्क का इशू है सर. हाँ हो सकता है नेटवर्क का इशू. तो अभी हम थोड़ा शॉर्ट में इसको कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है? और आप एक बार इसको पढ़ लेना आज, तो कल हम उसको जो ऑनलाइन करेंगे ना, तो थोड़ा उसमें आप खुद एक मॉडल बना के लाना, ठीक है? तो आप बुक में थोड़ा पढ़ के और अपनी तरफ से आप कुछ मॉडल बना के लाना, देन हम उसको वहां पे टाइप करेंगे. बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं है. सिंपली परफॉर्मेंस देखना है और टाइम देखना है, ठीक है? तो वो हम देखेंगे. तो एक बार पढ़ लेना आप थोड़ा सा, ठीक है? जो आप रेगुलर काम कर रहे हो ना, उसी से रिलेटेड मॉडल बना लेना, जो ऑपरेटर्स हैं उनका यूज करके. और आपको डी और आर में तो अगर आप यूज भी करोगे तब भी वो जीरो ही रहेगा मोस्टली, ठीक है? तो आप देख लेना उसको एक बार. ओके सो यहाँ पे ठीक है, हम चलते हैं पर्पज. ओके सो मॉडल प्रोवाइड्स ए क्वांटिटेटिव टूल्स. ओके सो ओनली इट प्रोवाइड सम परफॉर्मेंस रिलेटेड द यूजर एक्शंस. ओके so model allows a designer to predict the time. okay, it takes for an average user to execute a task using an interface and interaction method using operators, available operators. and the model can predict how long it takes to close the PPT using, for example. okay, so here is the example on to close that PPT. okay, so there are in 2 days I think seconds or microseconds. okay, to close that PPT. then how KLM works, so it is important. It is used that any decision making task is composed of a series of elementary cognitive mental steps. So user first have to prepare a mental model or cognitive steps that are executed in sequence after applying KLM. okay, using that operators, and then elementary step essentially represents low level cognitive activity, very low level. okay, और बेसिक लेवल विच कैन नॉट बी डिकम्पोज्ड एनी फर्दर. यानी सिंपल, अगर आप सिंपल माउस पकड़ रहे हो, हैंड मूवमेंट कर रहे हो, अगेन आप की पे जा रहे हो, तो बहुत ईजी है ये, ठीक है? कि आपको मतलब आपके आप जब प्रैक्टिस कर लेते हो तो ईजिली वो एक मॉडल आपके माइंड में बैठ जाता है कि जब भी आप स्टार्ट करोगे तो पहले पावर बटन दबाओगे, ठीक? देन आपके पास अगर नेट कनेक्ट करना है तो सिंपली आप या तो डायरेक्ट जो भी ऑप्शन होगा आपका कीबोर्ड से उससे कनेक्ट हो जाओगे, या फिर सिंपली आप क्या माउस को प्रेस करके जहाँ पे भी वायरलेस कनेक्शन है या जो भी कनेक्शन इस्टेब्लिश करना है तो वो करोगे. तो आपके एक मेंटल मॉडल बन जाता है जब आप कंटिन्यूस उसको प्रैक्टिस करते हो. तो वही चीज़ है यहाँ पे, ठीक है? देन
मेथड ऑफ ब्रेकिंग डाउन ए हायर लेवल कॉग्निटिव एक्टिविटी इनटू सीक्वेंस ऑफ एलिमेंट्री स्टेप्स। तो यहाँ पे जो केएलएम क्या करता है कि जो आपने वर्क किया है यूजिंग हैंड और यूजिंग कीबोर्ड माउस या एनी अदर जो भी आपका इंटरेक्शन सिस्टम है, तो उसमें आप किस तरह से उसमें क्या कहते हैं एक्ट आप उसको डिकम्पोज करते हो, ठीक है, और यूजिंग ऑपरेटर आप आइडेंटिफाई करते हो कि कितना टाइम कंज्यूम हुआ, ठीक है। जैसे मोस्टली सिंपल एक एग्जांपल है कि जैसे आप मोस्टली जैसे इंटरनेट सर्फिंग करते हो, तो आप जैसे सिस्टम आपने ऑन किया तो पहले वो नेट से कनेक्ट होगा, अगर आपने ऑलरेडी उसमें ऑटो डायरेक्ट कनेक्टेड कर रखा है तो ठीक है ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन वो कुछ सेकेंड्स लेगा, तो वो जो रिस्पॉन्स है वो क्या हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा, जो इंटरनेट से कनेक्शन वाला टाइम है ना वो इंक्रीज हो जाता है। जबकि आप सिंपली अगर आपके सिस्टम पे काम करते हो यूजिंग कीबोर्ड एंड माउस, तो वहाँ पे सेकेंड्स में होता है, बहुत ही माइनर, ठीक है। बट जब आप इंटरनेट पे जाते हो देन आप ब्राउजर को ओपन करते हो, ठीक है, देन आप उस ब्राउजर में कुछ टाइप करते हो, गूगल पे सर्च करते हो, तो वहाँ पे टाइम इंक्रीज होता है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा चेंज है जो कि इस केएलएम मॉडल में इंक्लूडेड नहीं था अर्लियर, ओके। तो मेथड ऑफ ब्रेकिंग डाउन ए हायर लेवल कॉग्निटिव एक्टिविटी एक्टिविटी इनटू ए सीक्वेंस ऑफ एलिमेंट्री स्टेप्स इज सिंपल टू अंडरस्टैंड, प्रोवाइड्स ए गुड लेवल ऑफ एक्यूरेसी एंड इनफ फ्लेक्सिबिलिटी टू अप्लाई इन प्रैक्टिकल डिजाइन सिचुएशंस। देन आइडिया ऑफ ऑपरेटर्स, ठीक है, तो जो जिन्होंने बनाया, तो अभी आप इसके एलएम में आप इम्प्रूवमेंट कर सकते हो अगर कोई इंटरेस्ट करना चाहता है, इंटरेस्ट है जिसको बनाने में, ठीक है। तो यहाँ पे अर्लियर जो थे ऑपरेटर, तो ऑलरेडी वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दोज ऑपरेटर्स, तो हम आगे बढ़ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो आइडिया ऑफ ऑपरेटर में आपके प्री डिटरमाइंड अमाउंट ऑफ टाइम टू परफॉर्म है, ठीक है, डिटरमाइंड फ्रॉम एम्पिरिकल डाटा, ओके, एम्पिरिकल डाटा, ठीक है। एम्पिरिकल मीन्स कि जो ऑलरेडी आपके पास जो अवेलेबल है या जो आप क्या कहते हैं उसमें कुछ नया वेरिएशन, अगर जैसे अब माउस तो आप सिंपल एक ही हाथ से लेफ्ट, अब ये हो सकता है लेफ्ट हैंड और राइट हैंड वाला कंसेप्ट हो सकता है, ठीक है, लेफ्ट और राइट हैंड में थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है। सो एम्पिरिकल डाटा में क्या है, डाटा कलेक्टेड फ्रॉम द सेवरल यूजर्स ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम अंडर डिफरेंट एक्सपेरिमेंटल कंडीशंस। तो डिफरेंट डिफरेंट यूजर्स बिहेव्स डिफरेंटली, उनका मेंटल मॉडल भी डिफरेंट हो सकता है, डिपेंड करता है कि उनका नॉलेज कितना है, एजुकेशन क्या है, ठीक है। एक बच्चा अलग वे में एक्ट करेगा यूजिंग कीबोर्ड एंड माउस, उसी तरह एक जो एडल्ट होगा प्रॉपर एजुकेटेड होगा तो उसका अलग से बिहेवियर होगा, ठीक है। तो इट मींस ऑपरेटर टाइम्स रिप्रेजेंट्स एवरेज यूजर बिहेवियर, ओके। देन आई अगेन empirical nature of operator values indicate that we can predict the behavior of average user with KLM. The main जो purpose है, जो use है, वो क्या है? We can predict the behavior of average user with KLM. जब आप कुछ design कर रहे हो interaction वाला, तब, ठीक है? जैसे earlier हमारे पास keyboard और mouse और ये थे, उसी तरह mobile में आपके पास क्या था? Keys थी again, ठीक है? Earlier जो mobiles थे, अब हमारे पास smart mobiles में क्या है? हमारे पास keys नहीं है, touch screen है। तो अब कौन से बटन्स ज़्यादा प्रेस होते हैं, कौन से कम प्रेस होते हैं, तो हमें बैक बटन यूज़ करना पड़ता है, देन हमें कुछ स्पेशल बटन भी यूज़ करना पड़ता है। अगर आप टेलीफोन कर रहे हो देन आपको अगर टाइप करना है, कुछ मैसेज करना है, तो कौन से बटन ज़्यादा प्रेस होंगे, ठीक है, वर्ड्स किस तरह, तो वो उस तरह से उसको डिज़ाइन किया हुआ है, ठीक है। तो मॉडल कैन नॉट प्रिडिक्ट इंडिविजुअल ट्रेट्स, अब इंडिविजुअल ट्रेट्स मीन कि सभी यूजर डिफरेंट डिफरेंट है, सबका मेंटल मॉडल भी डिफरेंट रहता है। जो मोबाइल जैसे हमारे यहाँ जैसे जिसको इंग्लिश नहीं आती है तो वो उसके लिए काम करनी, जिसको इंग्लिश ही नहीं आ रही है, ठीक है, लेकिन जैसे अदर जो है कंट्रीज, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ उनके पास उनकी लैंग्वेज में होगा, ठीक है, जरूरी नहीं कि वो इंग्लिश को ही प्रिफेयर करे, तो कुछ और, तो मोड वहाँ पे पूरा सॉफ्टवेयर चेंज हो सकता है, ठीक है। देन उसमें जो भी रिप्रेजेंटेशन होगा उनकी लैंग्वेज में होगा, जो हमें ऐप्स में दिखता है नीचे लिखा हुआ रहता है उसका नाम, ठीक है, ट्विटर डिक्शनरी, तो वो हमें इंग्लिश में है यहाँ पे। अगेन अभी ये हिंदी में नहीं है, लेकिन फ्यूचर हो सकता है कि कुछ स्मार्ट मोबाइल है जिसमें हिंदी हो जाए कम्प्लीटली, ठीक है, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम भी हिंदी में हो जाए। तो ऑलरेडी आपका यूनिक्स बेस्ड सिस्टम यहाँ पे सीडेक जो है उन्होंने डेवलप किया, तो उसमें है हिंदी में, लेकिन यहाँ पे अभी आपको वो अवेलेबल नहीं, तो इन फ्यूचर ये पॉसिबिलिटीज है। तो डिफरेंट डिफरेंट यूजर्स उसके अकॉर्डिंग एक्ट करेंगे, जो भी उसको अवेलेबल होगा रिसोर्सेज, ठीक है। एंड सेवन ऑपरेटर्स हैं हमारे पास, ठीक है, अब इनको भी इन्होंने डिवाइड किया है, ये जो इन्होंने जो भी आईआईटी के प्रोफेसर ने, तो थ्री ब्रॉड ग्रुप्स, फर्स्ट फिजिकल ऑपरेटर, ओके, मोटर ऑपरेटर और ह्यूमन मोटर जिसको कि हमने कहा था, ठीक है, देन मेंटल ऑपरेटर, ठीक है, देन सिस्टम रिस्पांस ऑपरेटर। तो मेंटल ऑपरेटर में मेंटल रिप्रेजेंटेशन है और सिस्टम रिस्पांस जो कि आर फॉर, तो उसका अभी बहुत ज़्यादा यूज नहीं है, ठीक है।
तो देर आर फाइव ऑपरेटर्स यूजिंग फिजिकल ऑपरेटर्स. सो उसमें आपका के बी पी एच डी है, और डी के लिए इन्होंने यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो. मैं इसको और थोड़ा बड़ा कर देता हूँ जिनको नहीं दिखेगा तो. ठीक है, दिख रहा है अभी? क्लियर है सबको? रेड कलर में दिख रहा होगा, ठीक है, रेड कलर में दिख रहा है. नॉट यूज मच नाउ डेज ड्रॉइंग ए लाइन यूजिंग माउस. तो अर्लियर जो सिस्टम थे वहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ती थी ड्राइंग यूजिंग माउस, बट अब हम नहीं करते हैं. और अगेन अर्लियर कुछ बहुत सारे टूल्स थे जो आज की डेट में यूज में नहीं आते, जैसे प्लॉटर हो गया, ठीक है, एंड टच पेन हो गया. तो अर्लियर वो होते थे, अभी नहीं हम यूज़ करते उनको, बिकॉज कि हम हमारे पास डायरेक्ट टच स्क्रीन है, ठीक, और अदर जो भी टूल्स है अवेलेबल तो उसकी यूज़ नहीं है. ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं. ठीक है, देन मेंटल ऑपरेटर है, तो आपको मैंने बता ही दिया है. सो एनी डिसीजन मेकिंग थिंकिंग प्रोसेस इज मॉडल बाय एम. सिंपली इन्होंने उसको थोड़ा रिवर्स कर दिया मेंटल मॉडल को, कि एनी डिसीजन मेकिंग थिंकिंग प्रोसेस. आपको कहीं डिसीजन लेना है और यू हैव टू, यू कैन से इन्फ्लुएंस करना है, ठीक है, प्रोसेस इज मॉडल बाय एम. मेंटल मॉडल आपको बनाना है एक तरह से, ठीक है. देन सिस्टम रिस्पॉन्स ऑपरेटर. और एक और चीज़ बता दूँ, यहाँ के एल एम के केस में आपको यहाँ मेंटल मॉडल में आपको कुछ कैलकुलेशन नहीं करना है. ओनली ओनली क्या है, कुछ प्रोसेस जो डिसीजन मेकिंग या थिंकिंग प्रोसेस है उसी का मॉडल, यानी कि कोई एक्ट आपको किस तरह से करना है उस पर डिपेंड करता है. जैसे आप कार चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, स्कूटर चलाते हैं, तो तीनों का प्रोसेस क्या है, ऑपरेशन क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है. तो अगर स्कूटर चला रहे हैं तो सिंपली आप रेस दे रहे हो, ब्रेक दे रहे हैं. नाउ इट इज, पहले अर्लियर तो उसमें भी गियर होते थे, ठीक है. तो अभी सिंपली सिंपल है कि जैसे आप स्कूटर पे बैठोगे तो आपको रेस देना है और ब्रेक लगाना है और बैलेंस रखना है, ठीक है. और दूसरा, बाइक अगर यूज करते हो तो आप क्या करते हो, बाइक में गियर चेंज करते हो अकॉर्डिंग टू जो भी स्पीड रिक्वायरमेंट है. ओके, देन आपके पास ऑप्शन उसमें डिफरेंट हो जाते हैं. फ्रंट बैंक और जो ब्रेक है वो भी आप चूज करते हो, उसकी स्पीड ज़्यादा आप बढ़ाओगे तो उस हिसाब से आपको डिसीजन लेना होगा. आगे कोई ऑब्स्टेकल आता है तो उस हिसाब से आपको गियर चेंज करना होगा. तो वो उसमें एडिशनल टास्क हो गया बाइक के केस में. अगेन कार में क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है. अब कौन बताएगा, यहाँ पे एक और चीज़ है, क्रूज कंट्रोल कौन बताएगा कार में? क्रूज कंट्रोल क्या होता है, क्रूज कंट्रोल? कौन बताएगा भाई? जिनके पास कार नहीं है वो भी बता सकते हैं गूगल पे सर्च करके. जरूरी नहीं कि ये क्रूज कंट्रोल के लिए कार होना जरूरी है, कोई भी बता दें, मैसेज कर दें यहाँ पे. हेलो, हाँ, रेस फिक्स हो जाती है. अभी क्या है, इंडिया में तो क्या है, रोड्स भी वैसे हैं और जो कार्स हैं वो भी है, लेकिन क्रूज कंट्रोल अवेलेबल होता है, ठीक है. यहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा है तो यहाँ पे बहुत कम केस में, मतलब जैसे हाईवे है और बहुत उसमें मतलब क्या है, ट्रैफिक कम है, तो वहाँ पे आप क्रूज कंट्रोल कर सकते हो. और एक और चीज़ है कि उस जो भी क्या है आपके जो रोड है या हाईवे है, तो उस पर कोई भी एनिमल्स जो वाला या जो भी है ना, वो मूवमेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है. यानी गाय आ जाती है, कुछ आ जाती है, बिकॉज कि क्रूज कंट्रोल में फिर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा उसको इमिजिएटली टू स्टॉप दैट कार यूजिंग ब्रेक, ठीक है. तो उस केस में जैसे फॉरेन की कंट्रीज में क्या है कि वहाँ पे फिक्स एक स्पीड लिमिट होती है, ठीक है. तो सभी उसी स्पीड लिमिट में चलते हैं और वहाँ पे ये जो भी एनिमल्स जो होते हैं या ये वो आपके जो क्या कहते हैं पैट्स, वो वहाँ पे रोड पे नहीं आते. तो वहाँ पे एक स्पीड, आप जैसे भी हाईवे पे गए, एक स्टार्टिंग फेज मान लो कि आप एंटर हो रहे हैं हाईवे में, तो आपकी स्पीड मान लो 20 40 देन हो गई. अब आप जब 80 पे आ गए या जो भी 100 पे आ गए, तो वहाँ पे आपने क्रूज कंट्रोल यानी जो बटन होगा क्रूज का, उस क्या कहते हैं स्टीयरिंग पे, वो प्रेस करते ही वो फिक्स उस पोजीशन में आपका वो चलेगा खुद ही, ठीक है. यानी उस स्पीड में वो मूवमेंट करेगा. और अगेन ये वाला कंसेप्ट जो एससीआई वाला जो मैंने अभी कार वाला बताया है, ठीक है, ओके, एक्सप्रेस वे, हाँ एक्सप्रेस वे में है जहाँ पे कि वो एनिमल मूवमेंट नहीं होगा, ठीक है, और जहाँ ह्यूमन भी मतलब क्रॉस नहीं कर रहे हैं रोड, तो वहाँ उस केस में होगा. तो यहाँ पे एक्सप्रेस वे बहुत कम है इंडिया में, और वो भी बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन वाले हैं, बहुत लॉन्ग वाले नहीं है, ठीक है, बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन वाले हैं जिसमें मतलब क्या कहते हैं, यू समझो कि आप 1 2 घंटे में पहुंच जाओ, ठीक है. डायरेक्ट कोई ऐसा नहीं है कि दिल्ली टू बॉम्बे, ऐसा नहीं है हमारे पास, ठीक है. तो मोस्टली फॉरेन में क्या, सब भी एक्सप्रेस वे ही होते हैं,
अब हम ये वाला जो कंसेप्ट है जो कार वाला क्रूज कंट्रोल वाला, ठीक है, तो ये कहाँ पे इम्प्लीमेंट हो सकता है इन फ्यूचर, कि जो सेल्फ ड्राइविंग कार्स हैं, ठीक है, जो सिस्टम ओरिएंटेड है, ठीक है, तो उस केस में वहाँ पे ये आपका HCI जो मॉडल है, ये जो आगे जाके उसमें इम्प्लीमेंट हो सकता है, कि जहाँ पे जो यूजर है उसको सिंपली मतलब एज ए पैसेंजर सीट करना है, बाकी सारा कंट्रोल कौन करेगा, वो जो कार है उसका कंप्यूटर है वो उसको हैंडल करेगा, तो वो भी HCI का पार्ट है, बट उस केस में क्या हो जाएगा, वो उसमें इंटरेक्शन बहुत कम हो जाएगा, यू ओनली ह्यूमन क्या उसको वॉइस कंट्रोल करेगा, कि उसको अगर जैसे रुकवाना है कार, उसने वॉइस से रुकवा दिया, या जो भी मूवमेंट हैंड मूवमेंट से रुकवा दिया, देन उसमें बैठ गया, फिर उसको कमांड दे रहा है कि भाई मुझे लोकेशन किस लोकेशन पे जाना है, देन कंप्यूटर उसको गूगल मैप या जो भी मैप उसमें अवेलेबल होगा उसको चेक करेगा, और उसके अकॉर्डिंग वो क्या करेगा, पाथ डिसाइड करेगा, ठीक है, वो लॉन्ग भी हो सकता है शॉर्ट भी हो सकता है अकॉर्डिंग टू ट्रैफिक, ठीक है, अगेन फिर उसमें आप क्या कर सकते हैं कि उसका चार्जेस उसको काउंट करना है तो वो भी होगा, देन कहीं पे वेट करना पड़ रहा है वेटिंग में, और उसका भी चार्जेज है तो वो भी कैलकुलेट करेगा, तो सारा काम वो सिस्टम करेगा, ठीक है, देन उसको स्लीप भी देगा प्रिंट, तो ये सब चीज़ें उसमें आएगी, तो अभी हम उसमें डिटेल में नहीं जाएंगे, तो बैक टू आवर स्लाइड, ठीक है, तो ये मैंने मेंटल मॉडल के लिए बताया था इसीलिए उसको एक्सप्लेन किया, ठीक है, देन सिस्टम रिस्पॉन्स ऑपरेटर, KLM ओरिजिनली डिफाइंड एज एन ऑपरेटर आर, ओके, तो आर अभी हम यूज कर नहीं रहे ज़्यादा, इसको भी हम नहीं देखेंगे, आप सिर्फ समझने के लिए पढ़ सकते हो, ठीक है, कि रिस्पॉन्स टाइम कम हो गया अभी स्मार्ट डिवाइसेज में, ओके, तो यहाँ पे सिग्निफिकेंस क्या है उस टाइम के हिसाब से था, तो रिस्पॉन्स टाइम, तो यहाँ पे हम वो भी नहीं देखेंगे, बिकॉज कि वहाँ पे डिले होता था, और मैंने जैसे नेटवर्क वाला बताया था तो यहाँ पे लिखा हुआ है, सो इट इज़ नो लॉन्गर यूज सिंस वी आर एकस्टम्ड टू ऑलमोस्ट इंस्टेंटेनियस सिस्टम रिस्पॉन्स अनलेस वी आर डीलिंग विथ सम नेटवर्क सिस्टम वेयर नेटवर्क डिले मे बी एन इश्यू, तो आपके मोबाइल में भी आप नेटवर्क करते हो, और अगर आपको नेटवर्क लो स्लो आ रहा है तो उस केस में डिले हो सकता है, तो वो रिस्पॉन्स टाइम यहाँ पे ऐड हो सकता है, अगर आप कुछ ऑनलाइन इंटरेक्ट करते हो तो उस केस में, ठीक है, तब आपको आर में जो जीरो की जगह वो वैल्यू पुटअप करनी होगी, ओके, देन ऑपरेटर टाइम है जो कि ऑलरेडी मैं वहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ, तो आप देख लेना इस स्लाइड में, तो सेम यहाँ पे के लिए इन्होंने ऑलरेडी कुछ दे रखी है टाइम जो कि ड्यूरेशन लगता है अकॉर्डिंग फॉर की प्रेसिंग, ओके, की प्रेस ऑपरेटर, तो गुड जो बेस्ट है जिसमें कि बहुत कम टाइम लगता है सेकेंड्स में 0.12 सेकेंड्स है, देन पुअर है तो 0.28 है, और जो बिल्कुल ही एक्सपर्ट नहीं है तो 1.20 सेकेंड्स है, उसी तरह आपका बी के लिए इन्होंने दिया हुआ है कि आपका माउस बटन जो रिलीज हो रहा है, ठीक है, प्रेस और रिलीज हो रहा है तो 0.10 सेकेंड है, उसी तरह आपका जब टाइम पूरा परफॉर्म हो जाएगा टोटल टाइम जो है 2 × 0.10, तो आपके पास क्या आ जाएगा, जो 2TK था वहाँ पे उसी तरह 2TB, तो 0.20, ठीक है, अगेन P और H के लिए 1.10 है, और H हैंड मूवमेंट के लिए 0.40 है, ठीक है, एम मेंटल मॉडल जो प्रिपरेशन होता है आपके माइंड में, ठीक है, तो उसके लिए भी टाइम है इन्होंने 1.35, अगर बिल्कुल ही कोई आदमी गधा है या कुछ भी उसको नहीं आ रहा है, ठीक है, वो जानता ही नहीं सिस्टम के बारे में, तो वहाँ पे वो मिनटों में आगे भी चला जाएगा, 15 मिनट भी लग सकते हैं, तो वो हमें कंसिडर भी नहीं करना है, ठीक है ना, हमें सिंपली जो एक्सपर्ट है जो सिस्टम से इंटरेक्ट करते हैं रेगुलर, तो उसके हिसाब से यहाँ पे मानना है, ठीक है, 1.35, ठीक है, तो जितने भी आप हो स्टूडेंट तो सबको एक्सपर्ट होना चाहिए, ठीक है, इन चीज़ों में इंटरेक्शन के, देन इन KLM वी बिल्ड ए मॉडल फॉर टास्क एजुकेशन, तो हमें अब मॉडल बनाना है टास्क एजुकेशन का, ठीक है, सो KLM बिलोंग्स टू द कॉग्निटिव टास्क एनालिसिस अप्रोच टू डिजाइन, तो अब हमें CTA की जरूरत पड़ेगी, नाउ वी हैव टू यूज दैट CTA की कॉग्निटिव टास्क एनालिसिस, तो हम किस तरह से उसको मॉडल बनाएंगे, एक तरह से जो एक्ट हम कर रहे हैं या एक्शन परफॉर्म हो रहा है, ठीक है, तो वी नीड टू चूज वन और मोर रिप्रेजेंटेटिव टास्क सिनेरियो फॉर द प्रपोज डिजाइन, ठीक है, सो एक आपके पास की स्ट्रेक लेवल एक्शंस होगा और उसकी लिस्ट होगी, ठीक है, स्पेसिफिक टास्क सिनेरियो, देन उसको हमें क्या करना होगा, सब टास्क में डिवाइड भी करना पड़ सकता है, ठीक है, एंड वी हैव टू फिगर आउट द बेस्ट वे टू डू द टास्क और द वे द यूजर विल डू इट, मतलब कुछ भी एररफुल नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं कि जैसे आपके जैसे आप सिंपल माउस से अगर सिस्टम से कनेक्टेड है देन देयर इज नो प्रॉब्लम बिकॉज की माउस को पावर मिल रही है, लेकिन अगर आपके जो अगर वायरलेस माउस है
उसमें बैटरी आपने मतलब प्रॉपर नहीं की है, रिचार्ज ही नहीं किया उसको, जो भी माउस को, ठीक है, बैटरी नहीं प्रॉपर है उसमें, सेल, ठीक है, पेंसिल सेल प्रॉपर नहीं है, तो उस केस में आपका वो एरर दे सकता है, क्योंकि माउस वर्क ही नहीं करेगा उसमें, ठीक है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है. सो वी हैव टू लिस्ट द की स्ट्रोक लेवल एक्शंस एंड द करस्पॉन्डिंग फिजिकल ऑपरेटर्स इन्वॉल्व इन डूइंग द टास्क. एंड इफ नेसेसरी वी हैव टू इंक्लूड ऑपरेटर्स व्हेन द यूजर मस्ट वेट फॉर द सिस्टम टू रिस्पॉन्ड. ठीक है, तो सिस्टम के रिस्पॉन्ड के अकॉर्डिंग भी है. तो वी हैव टू इंसर्ट मेंटल ऑपरेटर एम व्हेन यूजर हैव टू स्टॉप एंड थिंक, जहाँ पे भी उसको लो कुछ सोचने लग जाएगा, ठीक है, की भी प्रेस नहीं करेगा माउस भी, तो वो जो टाइम आएगा जो टास्क परफॉर्म करने, वो क्या काउंट होगा एज एम, ऑपरेटर एम. ओके, सो यहाँ पे कुछ इन्होंने दिया हुआ है स्टेप्स एग्जीक्यूटिंग द टास्क. सो लुकअप द स्टैंडर्ड एग्जीक्यूशन टाइम फॉर ईच ऑपरेटर एंड एड द एग्जीक्यूशन टाइम फॉर ऑफ द ऑपरेटर इन द लिस्ट. तो हमने एक एग्जाम्पल देखा था जो कैलकुलेशन वाला, उसी से रिलेटेड है. द टाइम एस्टिमेटेड फॉर एन एवरेज यूजर टू कम्प्लीट द टास्क विद द प्रपोज डिजाइन. ठीक है, तो ये हम ज़्यादा देखेंगे नहीं. ठीक है, तो ये जो है आपको उस तरह से के एल एम को डिजाइन करना है. ठीक है, तो ये कंप्लीट हो गया आज का जो क्लास है हमारा. ठीक है, तो नेक्स्ट जो होगा टुमारो हम देखेंगे टास्क एग्जीक्यूशन टाइम एस्टिमेशन वाला, जो कि ऑलरेडी हमने वो पहले देख चुके हैं, लेकिन एक एग्जाम्पल के साथ. ठीक है, विथ एग्जाम्पल हम उसको देखेंगे, और आप भी एक बना के लाओ थोड़ा बहुत उस एग्जाम्पल को. तो एनपीटेल की जो साइट है, ठीक है, मैं एक बार फिर बता देता हूँ, एनपीटेल की जो साइट है, यहाँ जाके आपको ये मिल जाएगा, यहाँ पे मॉडल बेस्ड डिजाइन है. ठीक है, तो फर्स्ट ये तो हम पढ़ी जो कहला, और हमारे पास दो है, की स्ट्रोक लेवल, ये वाला की स्ट्रोक लेवल फर्स्ट एंड की स्ट्रोक लेवल मॉडल सेकंड. तो ये दो स्लाइड से आपको मिल जाएगा. तो सेकंड वाली स्लाइड हम कल कवर करेंगे, और उसके साथ ऑनलाइन टूल होगा, वो अभी मैं नहीं बताऊंगा, वो कल, ठीक है, तो वो कल होगा, तो वो हम शॉर्ट में उसको कंप्लीट करेंगे. ठीक है, तो अभी कोई इश्यू है, एनी इश्यू, एनी इश्यू जो भी अभी ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, कुछ इश्यू हो, किसी को समझ में नहीं आया हो, केएलएम एक बार आपको थोड़ा सा पढ़ना है, ऑपरेटर को ध्यान रखना है. एग्जाम में आपको थियरी भी पूछेंगे, और ये जो मॉडल का एक मतलब पूछेंगे आपको बनाने के लिए, मॉडल बनाना है, देन उसका जो भी एग्जीक्यूशन टाइम है वो कैलकुलेट करना होगा. तो उसमें प्री ऑलरेडी जो फिक्स्ड है टाइमिंग, ठीक है, तो एक चार्ट मैंने बताया था अर्लियर, पुराना वाला चार्ट है, और जो नए वाले जो अभी मैंने बताया भी थे कि कितने सेकेंड लगते हैं, तो वो आपके काम आ सकते हैं उस टाइम में. ठीक है, तो एग्जाम में वो हो सकता है, और अगर एग्जाम नहीं होती है ड्यू टू कोविड-19 देन इट्स ओके. ठीक है, तो सबको क्लियर है, और अटेंडेंस हो गई, मैं चेक भी कर लेता हूँ. चेक कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, 36 आ गए हैं, और हमारे पास 32 थे, 36 स्टूडेंट. ठीक है, तो मैं क्लोज कर रहा हूँ अटेंडेंस. अभी हो गई अटेंडेंस सबकी, कोई रहे तो नहीं गया? हेलो, रिप्लाई दो. हेलो, सबकी हो गई, तो मैं क्लोज कर दे रहा हूँ. ठीक है, तो क्लास इज ओवर टुडे, आप एक बार देख लेना और उसको पढ़ लेना, ठीक है, और कल हम उसको देखेंगे. ये नो सर किसने किया भाई? कुशाल शर्मा, कुशाल शर्मा का नहीं हुआ क्या? मुकेश जाखड़, अटेंडेंस नहीं हुई? अनम्यूट करो भाई माइक, क्या हो गया भाई? इतनी देर से तो फॉर्म दे रखा था मैंने. सर फॉर्म आया ही नहीं अटेंडेंस सर, फिल, अभी फॉर्म तो है ना, लिंक दिया हुआ ना, तब सर से तो चैट ऑन है. में शुरू में आ गया, और हमने लेट ज्वाइन किया था, पहले लिंक ही नहीं आया था सर हमारे। लेट का अभी तो बच्चों ने मैसेज किया, कोई बच्चे मैसेज ही नहीं कर रहे हैं. मैं फिर सर से यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ, चलो सर ऑनलाइन. मेल पे लिंक नहीं आया क्लास का, आज क्लास में लेट दिया था बच्चों ने, क्या लिंक नहीं आया था सर मेल पे क्लास का। भाई, आप अगर ये इसमें जुड़े हुए हैं तो यहाँ पे आ जाता है आपको मेल डायरेक्ट यहाँ पे, सर नहीं आया आज अगर आप जुड़े हुए नहीं है 94.
सर आज आया ही नहीं, मतलब मेल पे इनविटेशन। यहाँ पे जो मेल जो प्रोवाइड की है उसी से मैं मेल कर रहा हूँ सबको। सर मेल आया ही नहीं आज, कह रहा हूँ मैं दूसरा प्रोवाइडेड मेल है उसी से। दूसरा मेल नहीं आया, जैसे दीपांशु है ना, तो एक बार मेल आईडी दे अपन ना, एक बार आप दीपांशु, ठीक है मैं यहाँ पे ये, ठीक है तो मैंने सिलेक्ट किया है और एक्शन ईमेल, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अभी आपका ईमेल आईडी अगर रॉन्ग है तो आप बता सकते हो, क्योंकि आपने खुद ही प्रोवाइड किया हुआ है जो भी जैसे भी कनेक्ट हुए हैं। अभी ओपन कर लेगा, नेट स्लो है थोड़ा। सर केवल क्लास का आया आज, दूसरे वे में भी जाकर देख मेल लेते ही हैं। नहीं आया ईमेल में, हेलो बंद करो रे। हेलो, ठीक है चलो नेक्स्ट में डिस्कस कर लेंगे कि भाई जो भी इश्यू है, ठीक है, या फिर जो भी है मैसेज कर लेंगे नेक्स्ट।